नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोग को कोविड-19 के समय में अपने आप को बचाने के लिए अगर इसका डाउट हो जाए तो आप कैसे इससे बच सकते हैं उसका तरीका बताता हूँ। तो दोस्तों, ये दाहिने बाएं हाथ के ये जो दो है लिटिल फिंगर, यहाँ पे इसके फर्स्ट ज्वाइंट में आपको ब्लू कलर का इस्तेमाल करना है दोस्तों, और इंडेक्स फिंगर के इसमें जो है आपको ब्लू कलर का इस्तेमाल करना है। साथ में आपका जो ये टॉन्सिल्स का पॉइंट है, यहाँ पे इस पॉइंट्स में ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना है। ये अप्लाई करके देखना है। ये लगाने के बाद 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, 1 घंटा देखना है। अगर इससे आपको फायदा नजर आ रहा है तो आप इसे रखेंगे। अगर नहीं नजर आ रहा है तो क्या करेंगे दोस्तों, इसे वॉश कर लेंगे। लेकिन इसके अलावा जो और ट्रीटमेंट मैं अभी बता रहा हूँ वो कंटिन्यू रहेगा, उसे हटाने की जरूरत नहीं है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो वो क्या है दोस्तों, ये देखिए, ये आपका नोज का पॉइंट है। इस नोज के पॉइंट में पूरे को दबाना है और यहाँ पे एक जो है ब्लैक पेपर लगाना है। फिर ये टॉन्सिल्स के पॉइंट में कलर हटाने के बाद ये यहाँ पे इस पॉइंट को दबाना है और इसमें क्या करना है दोस्तों, ये सीड्स लगाना है। ये कलर के साथ नहीं लगेगा दोस्तों, मैं ये कलर का पॉइंट बता रहा हूँ एक ही साथ में, ये कलर के अलावा लगेगा। कलर हटाने के बाद, वॉश करने के बाद ये लगेगा, ये यहाँ पे करेंगे। इसके अलावा ये हमें गर्दन गले का पॉइंट है, इसमें कुछ खिंचखिंच या कुछ और परेशानी हो रही है दोस्तों, तो ये जो है ब्लैक पेपर, काली मिर्च, इसका इस्तेमाल जो है यहाँ पे हम करना है दोस्तों। ये अप्लाई करके यहाँ पे ये ऐसे करके इसे रखना है। इसके अलावा दोस्तों, ये हमारा लंग्स का पॉइंट है। इस लंग्स के पॉइंट को देखना है, दबाना है हर एक उंगली में। इस लंग्स के पॉइंट को दबाना है, देखना है कहाँ पे दर्द है। जिस जगह पे अगर दर्द हो, परेशानी हो, तो ये फ्लैक्सी सीड्स जो है, ये तीसी का इस्तेमाल जो है करना है, वो भी तर्जनी उंगली में करना है दोस्तों। इसका इस्तेमाल हमेशा ध्यान रखिए, इस उंगली में इसका फायदा ज्यादा होगा दोस्तों। इसके अलावा जो आपका ये लाइन आया है दोस्तों, यहाँ पे ये देखिए, ये ज्वाइंट, ये आपका लंग्स रिलेटेड ज्वाइंट है। इस ज्वाइंट को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पॉइंट दबाने हैं। ये ज्वाइंट भी मेरिडियन है आपका, इस पॉइंट को भी जो है, इस पॉइंट को दबाना है दोस्तों लग्स के। इसके अलावा ये लग्स के पॉइंट को, और ये लग्स का जो मेरिडियन, ये पॉइंट जो है, ये जो व्हाइट और रेड का ये जो है ब्लैक का पॉइंट चल रहा है स्किन का, इस पॉइंट में यहां से लेके यहां तक दोस्तों, इस पॉइंट में आपको पॉइंट दबाना है, जिनमें से पेन से, किसी चीजों की सहायता से दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपको क्या करना है वो मैं बता रहा हूं दोस्तों, इस बातों को ध्यान दें। ये सीट सब तो लगा ही रहना है। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का पॉइंट है और ये यहाँ पे प्राण मुद्रा है। इस दोनों मुद्रा को ये लेना है और ऐसे करके बैठ के स्माइल इनहेल, स्माइल एक्सेल, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्माइल कर रहा है। स्माइल इनहेल, स्माइल एक्सेल, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्माइल कर रहा है। स्माइल इनहेल, स्माइल एक्सेल, हमारा लंग्स स्माइल कर रहा है। स्माइल इनहेल, स्माइल एक्सेल, हमारे बॉडी का एक एक पार्टिकल स्माइल कर रहा है। स्माइल इनहेल, स्माइल एक्सेल, हमारा बॉडी का एक एक सेल स्माइल कर रहा है। इसी तरह से ये दिन में 2 बार, 4 बार, 5 बार, 7 बार, 10 मिनट, इस तरह से 2-2 मिनट करके हो सके, 10 मिनट करके हो सके, आधा घंटा हो सके, जितना आपसे पॉसिबल हो करके कम से कम 3 से 4 बार इसका कीजिए इस्तेमाल। तो आप कोविड-19 के बहुत सारे इफेक्ट से, बहुत सारे प्रभाव से बच जाइएगा। नहीं कुछ स्माइल इनहेल एक्सेल कर सके तो ये मुद्रे का भी इस्तेमाल करके ऐसे करके आपको बैठ जाना है 10 से 15 मिनट, 2 से 3 टाइम डेली ये करना है दोस्तों। तो आप बहुत हद तक इस चीजों से बच जाएंगे। इसका इस्तेमाल कीजिए, इसका फायदा उठाइए। आप पहले करके देखिए, अगर आपको ये फायदा होता है दोस्तों तो बाद में अपने पड़ोसी को बताइए, अपने नेबर को बताइए, लोगों को बताइए और उसे भी फायदा पहुंचाइए। पूरे वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। बाय बाय।